हेलो फ्रेंड्स, इलेक्ट्रॉनिक गैलेक्सी में आपका स्वागत है। जैसे कि आप देख रहे हैं, ये मेरा पंखा जो है तूफान मॉडल का है। घुमाने के बाद कच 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 आवाज़ हो रहा है। चलिए आपको हम लाइन देके आपको हम चेक करके दिखाते हैं जो कि आवाज़ इसका कच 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 कर रहा है। जैसे कि आप देख रहे हैं, घुमाने के बाद मेरा कच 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 आवाज़ हो रहा है और स्लो भी घूम रहा है, जो कि इसका बैरिंग बहुत हार्डली जाम हो चुका है, इसलिए घुमाने के बाद कच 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 आवाज़ हो रहा है। चलिए इसे आप घर पे कैसे ठीक कर सकते हैं। इसे घर पे ही आप बना सकते हो, वो भी आसान से। सबसे पहले हम इसका कंडेंसर बेस को खोल लेते हैं। सबसे पहले हम इसे कंडेंसर बेस को खोलेंगे और ऊपर से सारा वायर को हम निकाल लेंगे। अब खोलने के टाइम में ध्यान रखना है कौन किसका वायर है, आपको याद रखना होगा। अगर 3 तार वाला होगा तो रेड और पीला होगा, आपका रनिंग पीला होगा। चलिए हम कंडेंसर को खोल लेते हैं, उसके बाद कंडेंसर बेस को खोल के हटा लेंगे। चलिए उसके बाद हम ढक्कन ऊपर रड वाला को खोल लेंगे। जैसे कि आप देख रहे हैं मेरा खुल चुका है। चलिए हम पंखा को खोल के अब बाहर निकाल लेते हैं, हल्का सा ठोक लेंगे, ऑटोमेटिक बाहर निकल जाएगा। चलिए कंडेंसर को खोल के हटा लेते हैं। उसके बाद चलिए पेचकस से हम नट को खोल लेंगे बॉडी का। चलिए पैसे एक मार्क कर देंगे जो कि बाद में हमको दिक्कत नहीं होगा, इसलिए हम वही जगह पे फिर हम सेट कर देंगे। जैसे आप देख रहे हैं हो गया। जैसे कि आप देख रहे हैं बैरिंग पूरा ख़राब हो चुका है, देख पा रहे हैं बैरिंग पूरा ख़राब है। चलिए आपको बैरिंग के अंदर खोल कर देख पा रहे हैं, अंदर पूरा जल चुका है ग्रीस व्रीस। अब चलिए इसे हम नीचे की ओर पुश करेंगे तो ऑटोमेटिक वो बाहर कोयल बाहर निकल जाएगा। इसी तरह आपको भी निकाल लेना है। जैसे कि आप देख रहे हैं ये हल्का सा ऊपर पे रड थोड़ा सा घिस चुका है और बैरिंग भी ख़राब हो चुका है। चलिए हम इसमें बैरिंग लगाएंगे। 6201 6202 बैरिंग लगता है। ऊपर 6202 बैरिंग लगेगा, नीचे 6201 बैरिंग लगेगा। चलिए आपको फाड़ के हम दिखाते हैं। ये 6202 बैरिंग है, देख पा रहे हैं 6202 बैरिंग है। ये 6201 बैरिंग है जो कि नीचे लगेगा, 6202 बैरिंग तो ऊपर लगेगा। चलिए एक स्पेंडल लेंगे, उसको बैरिंग निकालने के लिए कुछ भी आप ले सकते हो जो किससे बैरिंग आप निकाल सकते हैं। थोड़ी सी ठुकने के बाद ये ऊपर वाला बैरिंग बाहर निकल जाएगा। और नीचे वाला बैरिंग निकालने के लिए आपको एक पुलर की ज़रूरत पड़ेगा। जैसे आप देख रहे हैं इसमें 6202 बैरिंग है। चलिए इसे हम 6202 बैरिंग को हम ठोक लेते हैं ऊपर में। चलिए उसके बाद 6201 बैरिंग को बाहर निकालें। इसके लिए आपको एक पुलर की ज़रूरत पड़ेगा। जैसे कि आप देख रहे हैं ये 6201 पुलर है। ये मार्केट में आपको 80-90 रुपये में मिल जाएंगे। इसे आप इसे यूज कर सकते हो। जैसे कि आप देख रहे हैं कैसे खुलता है, ये बैरिंग आराम से निकल जाता है। अब 6202 के लिए भी पुलर आता है, उसे आप परचेज कर सकते हो मार्केट से। उससे आपको आसानी से निकल सकता है बैरिंग। इसमें हम 6201 बैरिंग नीचे में लगा लेते हैं। इसे अच्छी तरह से हम ठोक लेते हैं। चलिए उसके बाद हम कॉइल इसमें हम सेट कर लेते हैं। सबसे पहले हम सेट कर लेंगे इसमें कॉइल में जो बैरिंग स्प्रिंग होता है, नीचे स्प्रिंग लगा लेंगे, जो कि इसमें मेरा हल्का सा खींच चुका है रड हल्का सा। उसमें हम रेती से हम ठोक के उसे थोड़ा सा उसे मट्टी कर लेंगे। रेती से ठोकने के बाद आपका बैरिंग जो होता है बैठने लगेगा, इसलिए हल्का सा हम ठोक लेंगे। जैसे कि आप देख रहे हैं इसी तरह रेती से आपको ठोक कट मार लेना। उसके बाद हम इसे बॉडी में सेट करके आपको दिखाते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं मेरा बॉडी में सेट हो चुका है। हल्का सा हम ठोक लेंगे, इसमें हल्का हल्का ठोक लेंगे। उसके बाद हम इसमें नट से हम टाइट करेंगे। जैसे कि आप देख रहे हैं आपको सब नट इकट्ठे नहीं टाइट करना है, नट लगा लेना है। उसके बाद नट लगाने के बाद आप पेचकस से इसे आप टाइट कर लेंगे। सारा नट इकट्ठे टाइट नहीं करना है।
आप अपने हिसाब से उसे नट टाइट कर करके आप देख सकते हो, घुमा घुमा के आपको चेक करना है। जैसे कि आप देख रहे हैं इसी तरह आपको हम चेक करना है, आपको चेक करना है। देखिए घुमा के हल्का सा हम हथौड़ी से ठोक लेंगे, जो कि अपना जगह पे सेंटर पे जाके बैठ जाएगा। जैसे कि आप देख रहे हैं थोड़ा सा ऊपर पे भी हम ठोक लेंगे। जैसे कि आप देख रहे हैं बिल्कुल फ्री घूम रहा है, अब कोई आवाज़ नहीं कर रहा है। हल्का सा इस पे हाँ थोड़ी मारना, यहाँ पे हथौड़ी इस तरह मार लेना। उसके बाद आप बॉडी को टाइट कर लेना है, सही से पूरा फुल टाइट कर लेना है। जैसे कि आप देख रहे हैं फ्री घूम रहा है। चलिए उसके बाद हम इसमें कंडेंसर बेस लगा लेते हैं इसमें। चलिए हम इसे नट से हम टाइट कर लेंगे, अच्छी तरह से टाइट कर लेंगे। उसके बाद चलिए इसमें कंडेंसर बेस लगाएंगे। कंडेंसर बेस लगाने के बाद आपको हम चेक करके दिखाएं। जैसे कि आप देख रहे हैं मेरा कंडेंसर बेस लग चुका है। चलिए इसमें हम कंडेंसर लगाएंगे। आप जैसे जैसे तार खोले तो वैसे वैसे आप लगा सकते हो। चलिए उसके बाद आपको हम चेक करके दिखाते हैं। सबसे पहले हम शरीर में हम चेक कर लेंगे, तो शरीर नहीं है तो आप डायरेक्ट भी लगा के चेक कर सकते हो, बस आपको ध्यान रखना है। चलिए हम देखें सीरीज काम कर रहा है, रेड और येलो में चला कर आपको दिखते आप देख रहे हैं मेरा घूम रहा है, ये मेरा उल्टा घूम रहा है। हरा से मेरा उल्टा घूम रहा है, रेड से मेरा सीधा घूम रहा है। ठीक है, नीचे पे अब चलिए आपको हम लाइन में आपको लगा के हम चेक करके दिखाएंगे। जैसे कि आप देख रहे हैं घूम रहा है, कोई आवाज़ नहीं कर रहा है, देख पा रहे हैं। चलिए इसे आपको अब हम सेट कर लेते हैं। इसमें झटका भी मेरा ठीक है, अगर हाथ में लगाने बगैर झटका मारे तो समझ लीजिएगा आपका कंडेंसर बढ़िया है और झटका भी अच्छा है, स्पीड भी आपको अच्छा मिलेगा। चलिए हम हरा वाला में हम टेप मार लिए, जो कि मेरा ये रनिंग तार नहीं था, इसलिए हम उसमें, क्योंकि अगर उसमें लगाएंगे तो मेरा उल्टा घूमेगा। चलिए रेड और येलो को हम कंडेंसर बेस में लगा लेते हैं। हो चुका है। चलिए आपको आप चेक करके दिखा देते हैं, लाइन में आपको लगा के हम चेक करके दिखाते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं मैं लाइन में देने के बाद घूम रहा है, कोई आवाज़ नहीं आ रहा है, देख पा रहे हो कोई आवाज़ नहीं है। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब कमेंट जरूर करें। मिलते हैं अब नेक्स्ट